कफ के प्रकोप कैसे बढ़ते हैं, यानी कि उसके कारण क्या है। तो उसमें जो है प्रकोप में जैसे ज़्यादा मीठे फल खाना, खट्टे खाना, भारी या जो चिकने इस तरह के जो पेय पदार्थ हैं, मांस, मछली, ये अलग अलग तरह के जो पदार्थ हैं, नमक है या जलीय पदार्थों का ज़्यादा सेवन करना, कार्बन युक्त जो शीतल पेय जितने भी जो सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह है, या जितने भी जो फ्रिज वगैरह का ठंडा पानी पीने रहना, या फिर आवश्यकता से अधिक खाना, या खाए हुए भोजन पचने से पहले फिर दोबारा खा जाना, ज़्यादा खाना। और ये कफ वाले थोड़े आलसी भी होते हैं, व्यायाम नहीं करना और एकदम मस्ती में पड़ा रहना, ये सब ये कफ दोष को बढ़ाता है। इसीलिए ध्यान रखें, बहुत ज़रूरी है कि प्रातः काल से लेकर के रात्रि के पहले प्रहर में और भोजन के बाद और इन सब में कफ जो है ना कई बार एक स्वाभाविक रूप से बहुत प्रबल होता है। तो इसीलिए जैसे दही है, दूध है, घी है, इन सब का जो है ना, इन सब की उड़द की खिचड़ी वगैरह है, इन सब को भी हम ध्यान रखें। कमल नाल है, सिंगड़ा है, नारियल है, घिया, कद्दू है, ये कफ को क्या बढ़ाते हैं। इस तरह की जो ठंडी चीज़ें हैं या जो कफ कारक चीज़ें हैं, इनका हम सेवन न करें, क्योंकि इसके सेवन करने से ना इससे कफ की मात्रा बढ़ जाएगी। कफ जब दोष ज़्यादा हो जाने लगता है तो तब जैसे मैंने कहा तंद्रा अधिक होती है, सुस्ती आती है और नींद ज़्यादा आने लगती है, मुंह का जो स्वाद है वो बिल्कुल मीठा मीठा सा लगने लगता है, और जो स्किन में है सफ़ेदी होने लगता है, शरीर में भारीपन लगने लगता है, और जितने भी जैसे शरीर से जो निकलने वाले मल मूत्र पसीना आदि में भी एकदम चिपचिपाहट होने लगती है। और आपने देखा होगा कई बार वो टॉयलेट के पॉट में ही जम जाता है। इस तरह की जो जितने भी जो शरीर में भी ऐसा लगता है जैसे किसी ने गीला कपड़ा लपेट दिया हो, कोई जैसे लोग कहते हैं कि गद्दा सा लगता है शरीर में चलने में। कई लोग सोचते हैं वायु की वजह से होता है, वायु से नहीं कफ से होता है, कि जैसे ना पैरों में भी नीचे ऐसा लगता है कि कोई चीज़ रख दिया गया हो, और बलगम ज़्यादा आना, और शरीर नाक से कई बार आपने देखा होगा कई के आँखों में भी ढीढ़ आई रहती है, कईयों का नाक बहता रहता है, और कईयों को जो है बोलते हैं तो भी इधर मुंह में से भी लार टपकता रहता है। ये सारे ये कफ के लक्षण की वजह से हैं। और कईयों को एकदम खांसी होते रहना, श्वास या फिर किसी काम को करने का इच्छा ही नहीं करना, इस तरह के जितने भी जो लक्षण हैं ये सब कफ के कारण से होते हैं।